मोमो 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 मोमो, क्या मजे आ रहे। अगर आती है खाना मांगती है तो समझे उसका रिस्क, मतलब ना आपके घर से है, अगर बिल्ली आ रही है आप खाना डाल रहे हैं। मोमो मोमो मजे आ रहे हैं खाना खा के, चिकन खा के। कहाँ भाग रहे हो? वीडियो बन रही है मोमो आपके। मोमो हाँ बैठे रहो, वीडियो बन रही है, वीडियो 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 बन रही है। वीडियो नहीं बनवाओगे? सामने देखो क्या मोमो। नहीं सुनेगा क्या छोड़। मोमो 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 देख देख चुप तस्वीर है। बन रही है, वीडियो बन रही है। वीडियो नहीं बनाती, वीडियो नहीं बनाता है तो अच्छी नहीं लगती तुम्हें वीडियो है? हाँ डर रहा है। मोमो मुम्मा कैट। बहुत क्यूट सी कैट है ये रही मोमो। मुम्मा कैट। कैट कैट भाई कैट कैट। मुम्मा कैट भाई मुम्मा कैट। मुम्मा मोमो मोमो कैट। कैट करिए। अच्छा गाइस, तो ये मेरी कैट थी, इसका नाम है मोमो। एक और कैट भी है, उसका नाम है डिंग डोंग। दोनों ना मेल कैट हैं ये जो है वो दोनों बहुत फनी है बाय नेचर, लेकिन ये थोड़ा सा जो है नर्वस बहुत जल्दी हो जाता है। मोमो जो है, डिंग डोंग जो है बहुत टॉकेटिव कैट है, म्याऊं म्याऊं हर वक्त करता रहता है वो। उससे भी मिलवाऊंगा मैं आप सबको। वो भी है नहीं, गया हुआ है। जैसे आएगा तो मैं उसकी भी वीडियो बनाऊंगा, अपलोड करूंगा। कैट्स वैसे अच्छी बात होती है कि ना एनिमल्स को इनको खाना खिला देना चाहिए। बिल्लियाँ जो होती हैं ना वो इंसान के ही दरअसल बेसिकली गोश्त खाने वाला जानवर है, दूध पीती हैं, तो इनको ये डालना अच्छी बात है, एक अच्छे काम में काउंट होता है ये जैसे अक्सर लोग करते हैं कि जानवरों को मतलब कहते हैं कि वो अच्छी बात नहीं है, मतलब भगा देते हैं, या तो वो इससे अच्छा ये है कि आप जानवरों को की अगर केयर करेंगे, ये जो है वो एक जो है वो अच्छी मतलब एक बेज़रर मखलूक है बेसिकली, अल्लाह की बेज़रर मखलूक है ये। तो हाँ डाल रहे हैं आप अगर उसके रिस्क का, तो ये अच्छी चीज़ है। और ये मतलब बेसिकली एक सवाब का काम है जानवर का, बेज़बान जानवर है। सीन रोकेगा। तो गाइज मैं तो जो है एनिमल्स की साथ भी बहुत अच्छी तरह पेश आता हूँ, और मैं जो हूँ ना मुझे कैट्स, रैबिट्स और जितने मतलब ये इस तरह के पालतू जानवर हैं जो कि हार्मलेस हैं, मैं उनको जो है वो कहता हूँ कि इनको खाना खिला देना चाहिए। तो मेरा आप सबसे भी यही मैसेज है कि ये मतलब एक अच्छा काम होता है। और जिसके पैट्स हैं, ये मतलब दोनों जो है वो पैट हैं, तो हम लोग इनका ख्याल रखते हैं, हम लोग इनकी जो है वो केयर भी करते हैं, आ जाते हैं, बस इनका रिस्क है हमारे यहाँ पे, तो ये इसलिए खा रहे हैं, ये चीज़ है। तो ये रहा मोमो। कैसे है, मज़ा आया ना खाना खा के? है मोमो मोमो। तो मैं यही कहता हूँ आप सबसे कि कैट्स से बेदरर होती है, इनसे प्यार किया करें, बेज़बान जानवर हैं ये। तो ये बेसिकली ना इंसानों की हमारी मोहताज है, ये अपनी जो अपना जो खाना पीना है ये खुद नहीं कर सकती, तो इसलिए घर घर आती हैं बिल्लियाँ जो होती हैं, यही वजह है इस चीज़ की। लेकिन ये चीज़ बहुत सारे लोग नहीं समझते।
तो मैं ना अपना व्लॉग आज यहीं ख़त्म कर रहा हूँ। आप सब लोग मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर देना। टेक केयर, खुदा हाफिज़, बाय बाय।